व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ किस तरह से हम घर पर कफ सिरप यानी खांसी का शरबत और जुशांदा तैयार कर सकते हैं। तो जिन लोगों को सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ्लू का इशू रहता है उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कफ सिरप बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमें अदरक का एक टुकड़ा चाहिए। उसके बाद हम लौंग लेंगे यानी क्लोव्स 4 से 5 अदद। लौंग जो हैं वो हमारे गले खराब और खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होते हैं। और इसके बाद हम शहद लेंगे और कोशिश करें कि जो आप शहद इस्तेमाल कर रहे हैं कफ सिरप बनाने के लिए वो बिल्कुल प्योर हो ताकि आपको अच्छे से उसका फ़ायदा पहुँचे। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से कफ सिरप तैयार किया जाता है। और उससे पहले आप मेरे चैनल को जल्दी से लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। कफ सिरप बनाने के लिए हमें चाहिए होगी एक जिंजर यानी अदरक। इसका हम एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे। सबसे पहले हम एक खाली बाउल लेंगे। और अब हम अदरक यानी जिंजर को अच्छे से छील लेंगे और इसके बाद हम इसे कद्दूकश करेंगे। इस तरह से हमें जितना टुकड़ा चाहिए है उसे हम छील लेंगे और कद्दूकश कर लेंगे। अदरक को हमने कद्दूकश कर लिया है जितनी हमें ज़रूरत थी। अब हम कफ सिरप तैयार करेंगे। अब हम एक खाली पैन लेंगे और फ्लेम ऑन करेंगे। अब इसके अंदर हम 3 से 4 जो चम्मच हैं वो पानी के ऐड करेंगे और इस पानी को बिल्कुल हल्की आंच पर हम पकाएंगे। तो पानी बॉयल होना शुरू हो गया है। अब हम इसके अंदर लौंग डालेंगे 3 से 4 अदद। तो ये आप देख सकते हैं कि जो पानी का कलर है वो बिल्कुल चेंज हो गया है। इसके बाद जो हमने स्टार्टिंग में अदरक को कद्दूकश किया था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से इसके अंदर मिक्स करें ताकि जो लौंग का पानी है वो इसके अंदर बिल्कुल मिक्स हो जाए। पानी जो है वो ड्राई हो गया है। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। और लास्ट पे हम इसके अंदर शहद ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक 1 या 2 चम्मच इसके अंदर ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमने इसके अंदर अदरक ऐड किया है तो शायद आपको इसका टेस्ट जो है थोड़ा कड़वा लगे, तो थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। और अब आप इस सिरप को किसी साफ़ बोतल के अंदर सेव कर लें और यूज़ करते रहें। और इसके बाद बारी आती है जुशांदा की। जुशांदा कैसे बनाया जाता है, तो इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए काली मिर्चें 5 से 6 अदद। और इसके बाद हम लौंग लेंगे 3 से 4 अदद।
और इसके बाद हम अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे, बिल्कुल छोटा सा आपने एक टुकड़ा लेना है। और इसके बाद बारी आती है लेमन की। मैंने एक लेमन लिया और इसको सेंटर से काट लिया क्योंकि हमें फुल लेमन चाहिए, उसका रस नहीं चाहिए। और इसके बाद बारी आती है शहद की। तो कोशिश करें आपके बिल्कुल जो है वो प्योर वाला शहद आप यूज़ करें। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से जुशांदा तैयार किया जाएगा। सबसे पहले हम एक खाली पैन लेंगे और उसके अंदर हम 2 गिलास जो है वो पानी के शामिल करेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर काली मिर्चें 4 से 5 अदद शामिल करेंगे। अब लौंग डालेंगे 5 से 6 अदद। और इसके बाद हम इसके अंदर अदरक का बिल्कुल एक छोटा सा टुकड़ा ऐड करेंगे। और अब हम इसके अंदर लेमन ऐड करेंगे। हाफ लेमन जो है आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। अब इसे अच्छे से बॉयल होने दें। अब हम जुशांदे को अच्छे से छान लेंगे।